नमस्कार, राधा की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम आपको जिंजर गार्लिक मैगी सूप बनाना सिखाएंगे। जिंजर गार्लिक मैगी सूप बहुत ही ज्यादा टेस्टी होता है। अगर आपको गले में किसी भी तरह की परेशानी है, खराश है या सर्दी जुकाम है तो आप इस सूप को ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए जिंजर गार्लिक मैगी सूप बनाते हैं। जिंजर गार्लिक मैगी सूप बनाने के लिए मुझे चाहिए 1 पैकेट मैगी, 1 टमाटर छोटे टुकड़ों में कटा हुआ, ग्रेट किया हुआ अदरक, 8-10 कली लहसुन छोटे टुकड़ों में कटा हुआ, काली मिर्च पाउडर, नमक और देसी घी। तो चलिए जिंजर गार्लिक मैगी सूप बनाते हैं। अब सबसे पहले एक पैन लेंगे और उसमें डालेंगे 1 चम्मच घी। घी गरम हो चुका है। अब डालेंगे कटा हुआ लहसुन, ग्रेट किया हुआ अदरक। लहसुन और अदरक को लगातार चलाते हुए 2 मिनट भूनेंगे। 2 मिनट भूनने के बाद अब डालेंगे कटा हुआ टमाटर और टमाटर को भी 1-2 मिनट भून लेंगे। टमाटर भी गल चुका है। अब हम डालेंगे 1 गिलास पानी और इसको थोड़ा चला लेंगे। अब हम इसको कवर कर देंगे और अपने गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देंगे। सूप में उबाल आने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे मैगी। अब हम इसको पलट देंगे और 2 मिनट और पकने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक और काली मिर्च पाउडर को भी इसके साथ मिक्स कर लेंगे और इसको 2 मिनट और पकने देंगे। अब हम डालेंगे 1 पैकेट मैगी मसाला। मैगी मसाला डालने से सूप का टेस्ट बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। और अब इसको मिक्स कर लेंगे और लास्ट में डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया की पत्ती और हमारा जिंजर गार्लिक मैगी सूप बनकर तैयार है। अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं जिंजर गार्लिक मैगी सूप बनकर तैयार है। आप लोग भी इस रेसिपी को ट्राई करिए। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। इस जिंजर गार्लिक मैगी सूप को एक बार जरूर ट्राई करिए। ये बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है।